क्या ये सच है कि आपने स्टाफ कॉलेज में इंडियन लीडर्स की जगह ब्रिटिश वाइसरॉयज, आर्मी चीफ्स और जनरल्स की फोटो लगाई है? ये सच है, क्योंकि डीएसएससी में आर्मी ऑफिसर्स ट्रेन किए जाते हैं, पॉलिटिशियंस नहीं। दूसरा मुद्दा है अपने सीनियर अफसर की आज्ञा का उल्लंघन करना, विलफुल डिसोबीडियंस। इट सेज हियर मेजर जनरल मानेकशॉ कि आपको चीफ ऑफ जनरल स्टाफ बीएम कॉल के ऑफिस से एक चिट्ठी आई थी जिसको आपने जानबूझकर नजरअंदाज किया। यू मीन वो जवाब का इंतजार कर रहे थे? माई अपॉलॉजीज दैट आई फेल टू सेंड एन अप्रोप्रिएट रिप्लाई। उस गलती को मैं अभी ठीक कर देता हूं।